बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मोहतरम नाज़रीन, उम्मीद है कि आप सब दोस्त खैर आफियत से होंगे। नए मगरबी सिलसिला पाकिस्तान के शुमाली और वस्ती इलाकों में ज़बरदस्त बारिशों का सबब बना हुआ है और कई मकामात पर वक्फे वक्फे से बारिशों, आंधियों और बर्फ़बारी का सिलसिला भी वक्फे वक्फे से जारी है। मोहतरम नाज़रीन, उम्मीद की जा रही है कि यह सिलसिला अब आहिस्ता आहिस्ता हरकत करता हुआ जनूबी पंजाब और सिंध को अपनी लपेट में लेगा और कई मकामात पर ज़बरदस्त बारिशों का सबब बनेगा। मोहतरम नाज़रीन, ये मगरबी सिलसिला उम्मीद की जा रही है कि आइंदा आने वाले 12 से 48 घंटों के दौरान मज़ीद शिद्दत अख्तियार करके पाकिस्तान के इन इलाकों को मुतासर करेगा, जिससे पाकिस्तान के बलोचिस्तान, खैबर पख्तूनख्वा, जनूबी वस्ती शुमाली पंजाब के तमाम इलाकों, इसके अलावा बालाई सिंध के भी कई मकामात पर बादल बनने, इस दौरान कहीं पर हल्की कहीं पर मोतदिल से तेज़ और बाज़ मकामात पर तेज़ हवाओं और गरज चमक के साथ बारिश और पहाड़ों पर बर्फबारी का इम्कान है। ताज़ा तरीन सैटेलाइट तस्वीर पर नजर डाली जाए, जैसा कि आप देख सकते हैं कि पाकिस्तान के शुमाली और वस्ती इलाकों में कई मकामात पर मतलब अबर आलूद है। इसके अलावा जनूबी पंजाब के भी कई मकामात पर सुबह के औकात में और सिंध के कई मकामात पर सुबह के औकात में कहीं पर गहरे बादल बने हुए और बाज़ मकामात पर अच्छी शिद्दत की बारिशों का सिलसिला भी वक्फे वक्फे से जारी हो चुका है। जनूबी पंजाब के भी कई मकामात पर आज बारिशों का सिलसिला शुरू हुआ है। उम्मीद की जा रही है कि इस सिलसिले में मजीद आइंदा आने वाले घंटों के दौरान शिद्दत आने का इम्कान है। आज रात से लेकर कल के दौरान यानी हफ्ता के रोज पाकिस्तान के जनूबी इलाकों में ज़बरदस्त बारिशें मुतवक्किल हैं। हफ्ते का जो दिन होगा वो पूरे पाकिस्तान के लिए बारिशों वाला भरा हुआ दिन रहेगा और बारिशें जो है पाकिस्तान के पंजाब के कई मकामात पर देखने को मिलेंगी। इस दौरान शदीद या आलाबारी का इम्कान ज़रूर मौजूद रहेगा, तो यहाँ के किसान भाई एहतियाती तदाबीर अख्तियार करें और बारिश और बर्फबारी के दौरान घरों से बाहर ना निकलें। अगर मोहतरम नाज़रीन 14 मार्च यानी जुमा के रोज़ के मौसम की बात की जाए तो आज शुमाल मशरकी बलोचिस्तान, खैबर पख्तूनख्वा, बलाई वस्ती पंजाब, कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान में तेज़ हवा और गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान है। चंद मकामात पर शदीद या आलाबारी की भी तवक्को है। जबकि मोहतरम नाज़रीन आज जुमा की शाम रात के दौरान जनूबी पंजाब और बलाई सिंध में तेज़ हवा और गरज चमक के साथ चंद मकामात पर बारिश मुतवक्किल है और इस दौरान बाज़ मकामात पर मूसलाधार बारिश भी देखने को मिल सकती है। इन इलाकों जिसमें खासतौर पर जनूबी पंजाब के इलाके हैं, जिसमें बहावलपुर, बहावल नगर, रहीम खान, राजनपुर के इलाके हैं, इनकी तमाम अजला और इनकी तमाम तहसीलों में वक्फे वक्फे से बारिश के साथ शदीद या आलाबारी की भी तवक्को है। अगर मोहतरम नाज़रीन बात कर चलें हर सूबे की अलहदा रिपोर्ट, तो सबसे पहले मोहतरम नाज़रीन बात कर लेते हैं बलोचिस्तान के इलाकों के मौसम की सूरत हाल की। तो मोहतरम नाज़रीन आज जुम्मा यानी 14 मार्च के रोज़ बलोचिस्तान के कई मकामात पर मतलब अबर आलूद रहने के अलावा ज़्यादातर मकामात पर मौसम साफ और खुश करने का इम्कान है। ताहम अगर बारिशों के हवाले से बात की जाए तो कोयटा, ज़ारत, चमन, लोरालाई, सिब्बी, कल्लात, किला सैफुल्ला, किला अब्दुल्ला, मुसाखेल, जोब और इससे गर्दनवा के इलाके, इन इलाकों में ज़्यादातर मकामात पर आज जुम्मा 14 मार्च के रोज़ तेज़ हवा और गरज चमक के साथ ज़बरदस्त बारिशों का इम्कान है। इस दौरान बलोचिस्तान के बाकी इलाकों में मतलब अबर आलूद रहने के अलावा जहाँ पर गहरे बादल बन जाएंगे वहाँ पर रिमझिम बूंदाबांदी का इम्कान रहेगा। बाकी इलाकों में मौसम साफ और खुश्क रहने की तवक्को है। मोहतरम नाज़रीन अगर बात करते चलें इस दौरान सिंध के मुख्तलिफ इलाकों की, तो उम्मीद की जा रही है कि जुमा के रोज़ सुबह के बेशतर इलाकों में मौसम साफ और खुश्क रहने का इम्कान है। ताहम रात के दौरान जैकबाबाद, जामशोरो, लाड़काना, सखर और गर्दनवा में ज़्यादातर मकामात पर तेज़ हवा चलने का इम्कान है। रात के दौरान जैकबाबाद, लाड़काना, सखर और गर्दनवा में ज़्यादातर मकामात पर तेज़ हवाएं चलने के साथ बारिशों का इम्कान है। इस दौरान गरज चमक के साथ कहीं पर मोतदिल से तेज़ बारिश के साथ यालाबारी का भी इम्कान ज़रूर मौजूद रहेगा। इस दौरान सिंध के बाकी इलाकों में मतलब अबर आलूद ही रहने का इम्कान है। बाकी इलाकों में मौसम साफ और खुश्क रहने का इम्कान है, जिसमें कराची समेत सूबा सिंध के तमाम इलाके काबिल ज़िक्र हैं। खैबर पख्तूनख्वा के मौसम की अपडेट अगर आपको देता चलूँ तो आज जुमा 14 मार्च के रोज़ चित्राल, दीर, सवात, कोहिस्तान, शांगला, बटाग्राम, मानसेरा, एबटाबाद, नौशहरा, मर्दान, बोनीर, पिशावर, कोहाट, बन्नू, डेरा इस्माइल खान, बाजोड़, कुरुम, खैबर और वजीरिस्तान में तेज़ हवा और गरज चमक के साथ मूसलाधार बारिश का इम्कान है। इस दौरान बादल बनने, कहीं पर हल्की कहीं पर मोतदिल से तेज़ बारिश के साथ पहाड़ों पर बर्फबारी और यालाबारी का इम्कान ज़रूर मौजूद रहेगा, तो यहाँ के किसान भाई भी एहतियाती तदाबीर अख्तियार करें। आज जुमा के रोज़ अगर बात करते चलें गिलगित बल्तिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों की, तो जुमा के रोज़ गिलगित बल्तिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में मतलब अबर आलूद रहने के अलावा पहाड़ों पर बर्फबारी का इम्कान है। बारिश का इम्कान फिलहाल नजर नहीं आ रहा, लेकिन बर्फबारी जरूर देखने को मिलेगी। बर्फबारी के दौरान इक्का दुक्का मकामात पर अगर बारिश हो जाए तो सरप्राइज नहीं होगा। अगर मोहतरम नाज़रीन कश्मीर के मौसम की बात की जाए तो उम्मीद की जा रही है कि जुमा के रोज़ कश्मीर के ज़्यादातर मकामात पर मतलब अबर आलूद रहने के अलावा गरज चमक के साथ बारिश और पहाड़ों पर बर्फबारी का इम्कान है, जबकि बाज़ मकामात पर दरमियानी से तेज़ बारिश का इम्कान जरूर मौजूद रहेगा। अब मोहतरम नाज़रीन बात कर लेते हैं सुबह पंजाब के मौसम के हवाले से। तो सुबह पंजाब के तमाम वस्ती, शुमाली और जनूबी पंजाब के मुख्तलिफ इलाकों में आज जुम्मा के रोज़ से लेकर हफ्ता के दौरान बारिशों के तगड़े और ताकतवर इम्कानात मौजूद हैं। यानी पूरे पंजाब में ज़्यादातर मकामात पर इन 2 दिनों के दौरान यानी जुम्मा और हफ्ता के रोज़ बारिशों का इम्कान है। तो कहाँ कहाँ पर बारिश देखने को मिलेगी, तो उम्मीद की जा रही है कि मोहतरम नाज़रीन जुम्मा के रोज़ की बात की जाए तो रावलपिंडी, अटक, चकवाल, भक्कर, लैया, मंडी बहाउद्दीन, सरगोदा, मियांवाली, खोशाब, सियालकोट, नारोवाल, गुजरांवाला, फैसलाबाद, इसके अलावा अगर हम बात करते हैं साहिवाल, शेखुपुरा और लाहौर के मुख्तलिफ इलाकों की, तो ज़्यादातर मकामात पर तेज़ हवा और गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान है। इस दौरान मरी, गलियात और गर्दनवा में मतलब अबर आलूद रहने के अलावा बारिश का
इम्कान है, जबकि आज जुम्मा की शाम रात के दौरान मुल्तान, डेरा गाजी खान, रहीम खान और बहावलपुर में तेज हवा और गरज चमक के साथ आंधी और बारिश का इम्कान है। मोहतरम नाज़रीन, इस दौरान राजनपुर, मुजफ्फरगढ़ और इसकी तमाम तहसीलों में ज़्यादातर मकामात पर मतलब अबर आलूद रहने के अलावा बारिशों का इम्कान है। जनूबी पंजाब के इन इलाकों में जो नाम लिए गए इन इलाकों में ज़्यादातर मकामात पर शदीद यालाबारी का इम्कान ज़रूर मौजूद रहेगा। बारिश के दौरान यालाबारी का इम्कान रहेगा। इस दौरान बाज़ मकामात जनूबी पंजाब के मुख्तलिफ इलाकों में ऐसे भी होंगे जहाँ पर बादल बगैर बरसे भी गुजर सकते हैं। मैंने आपको पहले कई अपडेट्स में बयान किया था कि मोहतरम नाज़रीन, मौसम के हवाले से हर आने वाला नया घंटा, हर आने वाला नया मिनट और हर आने वाला नया सेकंड तब्दीली आता है, जिस बारे में हम आपको वक्तन फ़वक्तन आगाह करते रहेंगे। तो मोहतरम नाज़रीन, अगर बात करते हैं मुख्तलिफ तौर पर हफ्ते के रोज़ के मौसम की सूरत हाल की, तो हफ्ते के दौरान पूरे पंजाब के मुख्तलिफ इलाकों में बारिशों के तगड़े और ताकतवर इम्कानात मौजूद हैं। इस दौरान पाकिस्तान के तमाम शुमाली, वस्ती और जनूबी पंजाब के मुख्तलिफ इलाकों में अच्छी बारिशें मुतवक्के हैं। यह सिलसिला इंतहाई अच्छी शिद्दत के साथ पाकिस्तान के इलाकों को मुतासर करेगा। यानी आज शाम रात से पंजाब के मुख्तलिफ इलाकों में बारिशों की शिद्दत में मजीद इजाफा मुतवक्के है, जो कि जनूबी पंजाब के इलाकों तक फैलेगा, जो कि 15 मार्च की शाम रात तक जारी रहेगा इम्कान है। 16 मार्च एतवार के रोज़ पाकिस्तान के कई मकामात पर यह सिलसिला मुतासर करने के बाद पाकिस्तान के कई इलाकों से निकलना शुरू हो जाएगा। ये शुमाली इलाकों की तरफ महदूद होकर पाकिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों से 16 मार्च यानी एतवार की शाम रात तक पाकिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों से मुकम्मल तौर पर खत्म हो जाएगा। मोहतरम नाज़रीन, अगर बात करें इस दौरान 17 से लेकर 25 मार्च के मौसम की सूरत हाल की, तो 17 से लेकर 25 मार्च के दौरान पाकिस्तान के तमाम इलाकों जिसमें कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान, खैबर पख्तूनख्वा, पंजाब, सिंध, बलोचिस्तान के तमाम शुमाली, वस्ती और जनूबी पंजाब के मुख्तलिफ इलाकों में ज़्यादातर मकामात पर मौसम साफ और खुश रहने का इम्कान है। कोई भी सिलसिला मुतासिर करता नजर नहीं आ रहा। 25 मार्च के बाद उम्मीद की जा रही है कि एक नया सिलसिला जो है तगड़ा, अच्छी शिद्दत की मूसलाधार और तूफानी मूसलाधार बारिशों का सिलसिला पाकिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों को असरअंदाज करने का इम्कान है। वो बहुत गहरी, अच्छी, तगड़ी शिद्दत का सिलसिला होगा, जो कि पाकिस्तान के कई मकामात पर असरअंदाज होने का इम्कान है, जिस बारे में हम आपको वक्तन फ़वक्तन आगाह करते रहेंगे। अभी क्योंकि वक्त पड़ा है, इसमें तब्दीली मुमकिन है। जैसे जैसे वक्त करीब आ रहा है, इस सिलसिले की शिद्दत में मजीद इजाफा देखने को मिल रहा है। तो जैसे जैसे वक्त करीब आएगा, हम उसके बारे में आपको वक्तन फ़वक्तन आगाह करते रहेंगे। तो उम्मीद करते हैं आप हमारे तकीन मालूमात से मुत्तफ़िक होंगे। मुल्क भर के मौसम के हवाले से हर खबर हासिल करने के लिए बराए मेहरबानी मेंबर्स चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक कर दें, ताकि हमारी हर आने वाली नई अपडेट आप तक बर वक्त पहुँच सके। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट अपडेट में। दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।